तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। आपके लिए लेकर आ गए एक और शानदार वीडियो जिसमें देंगे आपको धमाकेदार नॉलेज, जिसको जानकर आप भी कहोगे क्या भैया मस्त नॉलेज दी है। तो हम आपके लिए लेकर आ गए एक और वीडियो। क्या आप लोग जानते हैं ऐसा कौन सा पक्षी है जो सिर्फ बारिश का ही पानी पीता है, जो हम पानी पीते हो उस वाले पानी को नहीं पीता है। हाँ दोस्तों, चातक एक ऐसा पक्षी है जो सिर्फ बारिश का पानी पीता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।